अस्सलाम वालेकुम जी। ट्यूलिप ओवरसीज़ ब्लॉक है, स्ट्रीट नंबर 16 है और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर जो है वो ट्यूलिप ओवरसीज़ की बहाली का काम शुरू हो चुका हुआ है। 2 डिस्पोजल यूनिट्स यहाँ पर लगाए गए हैं जो पानी प्लाटों में से पानी के अखराज की एफर्ट कर रहे हैं और इस वक्त बारिश भी शुरू हो चुकी हुई है, बल्कि वो आप सामने देख रहे हैं कि एक तीसरा यूनिट और आ गया हुआ है। तो ये यहाँ पर डिस्पोजल यूनिट तंदही से काम कर रहे हैं। कोर कमेटी